Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, wala class shuru hone se pehle kuch chand important announcement. Ek to ye apne cell phones please sab off kar lijiye. Bell off kar le taki class mein disturbance na ho aur jo log bhi aaye unko bhi saath saath batate rahe. Okay, inshallah taala. Dusri important cheez aap logon ko ye batani thi ki aap log jo bhi notes banaye wo aapke apne liye hain. किसी और के लिए नहीं है. आप किसी को दिखा तो सकते हैं लेकिन किसी के साथ शेयर ना करें, क्योंकि जब आप शेयर करेंगे ना तो आप उनको डिपेंडेंट बना रहे हैं. मैं चाहती हूँ कि सब लोग खुद से अपने अपने नोट्स बनाएं. हेल्प कर सकते हैं किसी को मगर शेयर ना कीजिए. ठीक है, इससे उनका नुकसान कर रहे हैं आप, उनको फायदा नहीं दे रहे. सही है, इंशाल्लाह ताला. شروع کرتے ہیں ہم سیرے صحابہ. نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمین یا رب العالمین. سب سے پہلے تو آپ لوگ اپنی نوٹ بکس بند کر دیجئے. نوٹ بک بند کر دیں. اب دیکھتے ہیں نا آپ نے گھر جا کے کیا پڑھا ہے. کچھ پڑھا بھی ہے کہ بس کاپیاں ہی بھرتے ہیں. نہیں نہیں بتانے کی ضرورت نہیں, ابھی پتہ چل جائے گا. اچھا جی, جنہوں نے نہیں پڑھا ان کی دہرائی ہو جائے گی, جنہوں نے پڑھا ہے تو الحمدللہ. سب سے پہلے یہ کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل نام کیا تھا؟ جی بتائیے. عبداللہ, عبداللہ بن عامر. شاباش, عبداللہ بن عثمان بن عامر. ٹھیک ہے. اچھا, جب بکر ہم کہتے ہیں ابو بکر, تو کیا یہ ان کا بیٹا تھا یا کسی اور وجہ سے ان کو ابو بکر کہا جاتا ہے؟ جی, شاباش, ماشاء اللہ, ویری گڈ. تو آپ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں پڑھ کے آئے, تو پڑھے بغیر یہ حال ہے, تو اگر پڑھ لیا تو پھر کیا ہوگا. اچھا جی, یہ بتائیں گے کہ ان کی کتنی اولاد تھی؟ چھ اولادیں تھی. کتنے بیٹے کتنی بیٹیاں بتائیے. ماشاء اللہ. اور کتنی بیویاں تھیں اور کس کس بیوی سے کتنے بچے تھے؟ جی بتائیں. اگر کوشش کریں. اچھا, کوئی اور بتائے گا نام؟ کوشش کرے گا. نہیں, وہ امی نہیں تھی. ہاں جی, ام رومان اور اسما بنت عمیس اور حبیبہ. تو بیٹی ہیں نا, وہ تو بیٹی ہیں. میں پوچھ رہی ہوں کہ ان کی بیویوں کے نام. اچھا, کس بیوی سے کون سی اولاد تھی یہ بتائیں گے, کیونکہ آگے جب ہم بات کریں گے تو پھر آپ لوگ لاس نہ ہو جائے گا کہ ان کے, اچھا یہ ان کے بیٹے تھے یا بیٹی تھی, کہ یہ کون تھا. جی, کوئی اور آپ میں سے بتائے گا؟ لائک اسٹوڈینٹس, ماشاء اللہ, بتائیں. ہاں جی, کوئی بتائے گا؟ کتاب بند کر دیں. وہ نہیں, وہاں سے نہیں, وہاں سے تو پھر سب ہی بتا دیں گے, کاپی سے پڑھنا نہیں ہے. جی جی بتائیے. ماشاء اللہ. اور تیسری بیوی سے ان کے ایک بچہ تھا, اس کا نام تھا عبداللہ. نہیں, عبداللہ تو آپ نے کہہ دیا, وہ نام جو پوری دنیا میں گونج رہا ہے, محمد. جی, اور ماشاء اللہ, تکبیر ہے ان کے لیے, اللہ اکبر, ماشاء اللہ, ویری گڈ. اچھا جی, ان کے والدین کے نام بتائیں گے کوئی؟ جی نہیں, عثمان تو ان کا نام تھا, لیکن ان کو کس لقب سے؟ ابو قحافہ. ابو قحافہ. اور امی کا نام؟ اور سلمہ ان کا نام تھا اور ان کا لقب ام الخیر تھا, ماشاء اللہ. اچھا, اب پھر میں نے آپ کو بتایا تھا عشرہ مبشرہ کے بارے میں بتایا تھا, جن میں سے چھ جو تھے انہوں نے ان کے ہاتھ پہ اسلام قبول کیا تھا. کوئی کچھ نام آپ کو یاد ہو؟ نہیں, عشرہ مبشرہ میں سے چھ. جی, ایسے نہ بولیں جسے میں پوچھوں. ہاں, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ, اور سیکنڈ ابو عبد الرحمن بن عوف, نمبر تھرڈ ابن وقاص, ابو سعد بن ابی وقاص, اینڈ طلحہ بن عبید اللہ, اینڈ جراح بن ابو عبیدہ بن جراح. بالکل صحیح. اور حضرت زبیر. جی صحیح, ماشاء اللہ, بالکل, بہت اچھا انہوں نے بتایا. اب آپ خود سوچیں کہ یہ اتنے بڑے صحابہ, سبحان اللہ, ان کے ہاتھ پہ ایمان لے کر آئے, اور ان کی جتنی نیکیاں ہیں, یعنی وہ انہوں نے جو نمازیں پڑھی, جو صدقات کیے, جو انہوں نے نیکیاں کی, وہ سب کس کے کھاتے میں جا رہی؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ, سبحان اللہ.
और फिर जो तलहा थे वो उसी कबीले से थे जिससे अबू बकर सिद्दीक थे। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कबीले का नाम क्या था? जी जी बनू तईम, बनू तईम से थे। याद रखिएगा बनू तमीम अलग है, बनू तईम अलग है, बनू तमीम के साथ आपने कंफ्यूज नहीं करना, तमीम अलग है, ठीक है, ये है तईम, ठीक है। तो बनू तईम और के इस कबीले से ही अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ताल्लुक था और इसी से तलहा बिन उबैदुल्लाह का ताल्लुक था। और तलहा जो थे वो नौजवान थे और यानी समझ लें कि टीनेजर लड़के। तो जब ये ईमान लेकर आए थे तो हुआ ये था कि लोग अपने अपने कबीले के लोगों को खुद टॉर्चर करते थे, किसी और के सामने नहीं करते थे। जैसे किसी का बच्चा बिगड़ जाता है तो वो लोगों के सामने नहीं कहता, अपने घर में उस बच्चे की पिटाई करता है कि लोगों के सामने ना मेरी बेइज्जती हो। इसी तरह उनको अपने कबीले की प्राइड का इतना था कि वो कहते थे हम अपने कबीले के बंदे को बाहर तो नहीं जाके मार सकते ना, तो वो कहते थे हर कोई अपने अपने कबीले के बंदे को खुद संभाले। लिहाजा क्या होता था कि लोग अपने कबीले के बंदे को खुद इतना मार पीट, इतना टॉर्चर करते थे कि ये किसी तरह इस्लाम से बाज आ जाए। तो क्या हुआ था कि इन दोनों को मारने वाले तो कोई नहीं थे बनू तईम में। हाँ, एक शख्स था जो कि कुरैश का ही था और हजरत खतीजा का भाई नौफल बिन खुवैलिद, वो इनको दोनों को एक रस्सी से बांध देता था और बेतहाशा टॉर्चर करता था, मारता था उसको। हाँ, नौफल बिन खुवैलिद इनको खैर वैसा तो टॉर्चर नहीं हुआ जैसे हजरत बिलाल और इनको हुआ, लेकिन फिर भी इनको भी टॉर्चर किया गया, क्योंकि मैं आगे आपको बात बताऊंगी। तो फिर अच्छा, इन्होंने जो गुलाम आजाद किए थे उनमें से किसी के नाम बता सकते हैं आप? बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु, हाथ अपना उठाएं ऐसे ना बोले। हाँ जी, और इसलिए कि ये भी नाम आएगा तो फिर आप लोगों को अगर याद होगा तो फायदा होगा, क्योंकि जब हम डिवेलप करेंगे ना आगे स्टोरी को, तो अगर आपको पिछला नहीं याद हुआ तो फिर हजरत बिलाल और दूसरा नाम बहुत अहम है, क्योंकि अब हम उस नाम पे जाएंगे। शाबाश, आमिर बिन फहीरा, ठीक है, आमिर बिन फहीरा थे। और हजरत बिलाल के बारे में आता है कि सुभान अल्लाह, जब उमैया उनको बहुत तशद्दुद करता था ना, तो जब ये आए और इन्होंने कहा कि तुम इसको मेरे हाथ बेच दो, कितने पैसे लोगे, तो उसने कहा 7 औकिया सोना। अच्छा जी, तो उमैया बिन खल्फ को अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि कितने इसके लिए पैसे लोगे, तो उसने कहा 7 औकिया, बहुत बड़ी रकम थी। तो सुभान अल्लाह, उन्होंने वो कीमत अदा की और हजरत बिलाल को जब आज़ाद करा के लेकर जा रहे थे तो पीछे से उमैया क्या कहता है, इसके लिए तो तुम एक दीनार भी देते तो मैं उसके बदले भी इसको बेच देता। तो अब बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या फरमाया, फरमाया इसके बदले तुम 100 औकिया सोना भी मांगते तो मैं वो भी दे देता। इतनी बड़ी शान है हजरत बिलाल की। इसीलिए हजरत उमर कहा करते थे कि हमारे सैयद जिनको हमारे सैयद ने आजाद किया, हमारे सरदार उनको कहा करते थे जिनको हमारे सरदार ने आजाद किया। इस तरह एक लौंडी थी जुनैरा, उनको इतना मारा गया कि वो अंधी हो गई थी। और क्योंकि आपको पता है कि शुरू के अंदर यही गुलाम लौंडियां कमजोर लोग मुसलमान हुए थे,
तो वो अंधी हो गई थी, तो काफिर कहते थे कि इनको हमारे बुतों की मार है जिसकी वजह से ये अंधी हुई। तो उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की थी, अल्लाह ताला ने उनकी बिनाई लौटा दी थी और इनको भी अब कसीदी रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने आज़ाद किया था। फिर इसी तरह एक और लौंडी थी लबीना के नाम से, वो हज़रत उमर उनको टॉर्चर करते थे उस वक्त जाहलियत के ज़माने के अंदर, तो इतना उनको मारते थे। और आप सोचें कि कितना ताकतवर आदमी उमर की तरह का, और वो जब मारने लगे तो मार मार के जब थक जाते थे तो कहते थे कि मुझे तुम पे रहम नहीं आया, इस वजह से नहीं मैं हटा, बल्कि इसलिए क्योंकि मैं थक गया। अगर बच्चों की थोड़ी डिस्टरबेंस बंद होगी तो मुझे भूल जाता कि मैं क्या बोल रही थी। तो अब अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये था कि जहां सुनते थे ना, जहां सुनते थे कि ये जुल्म किया जा रहा है इन लोगों के ऊपर, वहीं पहुंच जाते थे उनको आजाद करने के लिए। सिर्फ इन लोगों को नहीं आजाद किया जिनका मैंने आपको नाम बताया, बल्कि 100 के करीब गुलामों को इन्होंने आजाद किया था। इस तरह हमें ये पता चलता है कि जैसे आपको मैंने बताया कि हजरत तलहा जो थे वो भी इनके ही सब ट्राइब से थे, बनू तैम से। तो जब इनके कबीले वालों ने इनका कोई साथ नहीं दिया और अपनी प्रोटेक्शन ही इनसे हटा ली, तो आपको पता है उस जमाने के अंदर कबीले की प्रोटेक्शन होती थी तो कोई रह सकता था। अगर कबीले की प्रोटेक्शन नहीं होती थी तो समझ लें ऐसे है कि अब कोई भी इसको मार दे, कोई कुछ कर दे, उसका कोई पुरसाने हाल नहीं होता था। तो इन्होंने इरादा किया कि मैं हबशा की तरफ हिजरत कर जाता हूँ। जब और मुसलमानों ने हिजरत की तो ये भी निकले 590 में, अपना सामान वगैरह बांधा। जब निकल के एक मुकाम पे पहुंचे तो वहां पर इनको अहाबीश का सरदार इब्ने दगीना मिला। इब्ने दगीना उस वक्त मुसलमान नहीं था। उसने कहा कि कहाँ का इरादा है? कहने लगे कि यहाँ के लोग तो मुझे एक अल्लाह की इबादत नहीं करने देते, लिहाजा मैं अब यहाँ से जा रहा हूँ ताकि आज़ादी के साथ अल्लाह ताला की इबादत कर सकूँ। उसने कहा ये नहीं हो सकता कि आप जैसे लोग यहाँ से चले जाएं, आप तो उन लोगों में से हैं। अब नोट करें कि उसने क्या इनकी गवाही दी। अब ये इनके खानदान का नहीं है, ये इनके कबीले का नहीं है, लेकिन उसने क्या कहा, आप वो हैं जो मुफलिसों की और बेकसों की मदद करने वाले, और आप वो हैं जो कराबत दारों का ख्याल करते हैं, आप वो हैं जो मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, आप वो हैं जो मुसीबत ज़दा लोगों के काम आते हैं, तो आपको तो यहाँ से कोई निकाल नहीं सकता और ना ही आप यहाँ से जाएंगे, आप मेरे साथ चलें, मैं आपको अमान दूंगा। जब किसी की अमान होती थी फिर ही कोई कहीं रह सकता था। तो वो इनको वापस लेकर आया और उसने कहा, जो मक्का के सरदार थे उनसे कहने लगा कि आज से मैं इसको अपनी अमान दे रहा हूँ और ये यहीं रहेगा। तो उन सरदारों ने कहा कि ठीक है, हम आपकी अमान कबूल करते हैं, लेकिन एक शर्त है। वो शर्त ये है कि आप इसको समझा दें कि ना तो ये कुल्लम कुल्ला सबके सामने आके नमाज पढ़ेगा और ना ही कुरान बुलंद आवाज से पढ़ेगा। अब वो सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि ठीक है कि या बाहर आके, यानी हरम में आके नमाज पढ़ना या वहां पे आके कुरान पढ़ना, या ये नहीं करेगा। तो इस शर्त के ऊपर अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रह गए मक्का में और उन्होंने अपने घर में एक मस्जिद बना ली अपने घर की, यानी सहन के अंदर नमाज पढ़ने शुरू हो गए। जब वहां नमाज पढ़ने शुरू हुए तो आपको पता है कि उनकी ऐसा नरम दिल था, ऐसी रकीकुल कल्ब थे कि जब कुरान पढ़ते थे ना जारो कतार होते थे। तो जो इन कुरैश के बच्चे औरतें ये सब वहां पे जमा हो जाते हैं और वो परेशान हैं, देख रहे हैं और उनके दिलों पे असर हो रहा है कि ये कुरान क्या चीज है। वो कलाम जब उनके दिल पे असर करता था तो इसी का तो उनको डर था कि हमारे बच्चे और औरतें कहीं मुसलमान ना हो जाए। लिहाजा उन्होंने कहा कि ये तो फिर मामला वही हो गया जिसका हमें डर था। तो उन्होंने फिर से इब्ने दगीना को बुलाया और उन्होंने कहा कि ये तो इनको बाज करें कि ये तो अब अंदर के कमरे में जाके नमाज पढ़ा करें और यहाँ पे ये कुरान नहीं पढ़ सकते। तो उसने आके जब अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ही कहा तो फरमाते हैं कि मैं तो ऐसा नहीं कर सकता, मैं तो कुरान पढ़ूंगा और ऊंची आवाज में ही पढ़ूंगा। तो उस पर इब्ने दगीना ने कहा कि फिर मैं अपनी अमान आपके लिए नहीं दे सकता। फरमाया ठीक है, तुम अपनी अमान वापस ले लो, अल्लाह मेरे लिए काफी है।
तो इस पे हमें पता चलता है कि इन्होंने हिजरत की तैयारी की, लेकिन उसके बाद इन हालात की वजह से और अपने दगना की अमान की वजह से ये रह गए और फिर वहीं ठहर गए। फिर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिन्होंने अपनी बेटी का निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का में ही कर दिया था, और दारुल अरकम, आपको पता है कि मुसलमानों को इजाज़त तो नहीं थी नमाज पढ़ने की कहीं, तो दारुल अरकम को जो फाइनेंस किया था वो इन्होंने ही किया था, यानी इनका हिस्सा उसमें भी है। इसी तरह ये तो आपको पता ही होगा, दारुल अरकम ही नहीं, देखिए सुभान अल्लाह, सदका जारिया की बात है कि मस्जिद नबी की जो जमीन थी वो भी यतीम लड़कों की थी ना, तो उन लड़कों से अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खरीदी थी ये जमीन और यहाँ पे मस्जिद बनाई थी। जितने लोग आज तक वहां पे नमाज पढ़ते रहेंगे तो अजर किसको जाएगा? अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। सुभान अल्लाह, किसी का सदका जारिया कितना बढ़ जाता है जब इखलास इंसान के अंदर होता है ना, तो ऐसे अल्लाह ताला उसकी नेकी को बाकी रखता है। इसी तरह जब मक्का में थे तो उस वक्त ही रूम और फारस की जब जंग हुई तो उसके अंदर फारस जो था, ईरानी जो थे, उनको फतह हो गई, और मुसलमान जो थे वो रूम के साथ थे क्योंकि वो अहले किताब थे और जो फारस वाले थे वो मुशरिकीन थे। तो कुफारे मक्का कहा करते थे कि हमारे भाई हैं वो, जैसे उन्होंने उनके ऊपर टेक ओवर कर लिया मुशरिकों ने अहले किताब पे, इसी तरह हम तुम्हारे ऊपर टेक ओवर कर लेंगे, हम तुम्हारे ऊपर गालिब आ जाएंगे। अल्लाह ताला ने आयात उतारी सूरह रूम की, गलबत रूम, तो उससे पता चल गया, बिदा सिनीन कहा गया उसके अंदर कि कुछ सालों के अंदर रोम फाते हो जाएगा। इस पर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब काफरों से कहा इतने खुश होने की जरूरत नहीं है, कुछ अरसे में रोम फतह कर लेगा फारस को, वो फाते होंगे, तो तब उन्होंने कहा ऐसा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि उस वक्त रोमी बहुत पिट रहे थे। उन्होंने कहा ये नहीं हो सकता, उन्होंने कहा शर्त लगाते हो हमारे साथ? तो अब बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने शर्त लगाई, और शर्त क्या लगाई कि 10 ऊंट देंगे वो अगर रोम फाते हो गया 3 साल में, और अब बकर सिद्दीक देंगे 10 ऊंट अगर फारिस फाते हो गया। तो तब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब आए और बताया कि मैंने इस तरह से शर्त लगाई है, तो आपने फरमाया बिदा सिनीन का मतलब है 3 से 9 साल। तो तुम 9 साल की शर्त लगाओ, उस वक्त अभी शर्त लगाना हराम नहीं हुआ था। तो इन्होंने जाके ये उनसे कहा कि मैं अब 9 साल की शर्त लगाता हूँ और ऊंट बढ़ा देते हैं, 100 ऊंट कर देते हैं। वो तो खुश हो गए, उन्होंने कहा ये तो बहुत अच्छा हुआ, क्योंकि इस कोई चांस नहीं नजर आ रहा था कि किसी तरह भी फारिस शिकस्त खा सकता है। लेकिन ये उनका ईमान था और यकीन था अल्लाह की आयात के ऊपर कि जब अल्लाह ताला ने फरमा दिया है ना कि रूमी जो है वो गालिब आएंगे, तो ऐसा ही होगा। और सुभान अल्लाह, फिर उसके बाद रोम फाते हुआ, और जब ये जाने वाले थे, अभी लोग हिजरत कर रहे थे, तो उस वक्त ही उबई बिन खल्फ के साथ ये शर्त लगी थी। उसने कहा कि आप तो हो सकता है यहाँ से हिजरत करके चले जाएं, तो आपके पीछे से जब ईरानी फाते होंगे तो कौन देगा ये ऊँट? तो फरमाया मेरा बेटा अब्दुलरहमान देगा। तो तब जब हिजरत के बाद फिर कहा जाता है कि बदर के मौके पर फिर रूम ने फतह कर लिया था, फाते हो गए थे, तो तब इनको ऊंट दिए, वो मारा गया था उबई बिन खल्फ, और उसकी विरासत में से 100 ऊंट इनको दिए गए, तो सारे अल्लाह ताला के रास्ते में इन्होंने दे दिए थे। इससे इनकी पता चलती है कि कितनी ज्यादा अल्लाह ताला की आयात के ऊपर कैसा ईमान था इनका। इसके बाद हम देखते हैं हिजरत का जो वाकया है वो भी बहुत दिलचस्प वाक्य। अच्छा, उससे पहले एक और बात कि इनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्या मकाम था। ये जो मैं वाक्यात आपको बताती जाऊँ, अगर आप पूरा इसको नहीं भी लिख सकें तो एटलीस्ट टॉपिक्स लिख लें ताकि आप घर जाके उसको फिलअप कर सकें, ठीक है, कि क्या क्या टॉपिक्स मैंने आपको बताए हैं कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जैसे ईमान कुरान के ऊपर, इसी तरह के उन्होंने फाइनेंस किया दारुल अरकम को, इसी तरह ये कि
हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला का निकाह किया। तो अब ये जो मैं अपनी तरफ से कोशिश ये कर रही हूँ कि जैसे तारीख चल रही है ना उस तरह ही आपको वाकयात बताए जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा तशरीफ़ फरमा थे कि अचानक अबू बकर सिद्दीक अपना तहबंद उठाए हुए दाखिल होते हैं और उनकी पिंडलियाँ नज़र आ रही हैं, घुटना नंगा हुआ हुआ है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देख के फरमाया कि मुझे लगता है कि मेरा साथी किसी से झगड़ा करके आया। तो दोस्त को दोस्त का पता होता है ना। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह उन्होंने सलाम किया और किया, रसूलल्लाह मेरे और उमर बिन खत्ताब के दरमियान किसी बात पे झगड़ा हो गया, मैंने जल्दबाजी में कुछ कह दिया और अब मैं शर्मिंदा हूँ कि मैंने उसको क्यों कह दिया, मैंने उससे माफ़ी मांगी थी लेकिन वो मुझे माफ़ करने को तैयार नहीं, अब आप मेरी सिफारिश करें कि वो मुझे माफ़ कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यग़फिरुल्लाहु लका या अबा बकर, अल्लाह ताला तुझे माफ़ करेगा ऐ अबू बकर, अल्लाह तुझे माफ़ करेगा ऐ अबू बकर, अल्लाह तुझे माफ़ करेगा ऐ अबू बकर, तीन दफ़ा ये फरमाया। हाँ, ये मक्का की बात की बात है जी। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, वो उनको फरमा दिया कि आप बैठ जाएं, उधर हज़रत उमर बाद में जब गुस्सा ठंडा हुआ तो बड़ी एहसास हुआ कि ये मैंने क्या कर दिया, तो उनके घर दौड़े दौड़े गए, वो तो घर पे थे नहीं। अब उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए हैं, तो जब यहाँ तशरीफ़ लाए तो देखा कि नबी अलैहिस्सलाम का चेहरा जो था सुर्ख था और उनसे ज़रा नाराज़ जैसे हैं, तो वो इतना घबरा गए। और जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने देखा तो घुटनों के बल बैठ गए और कहने लगे या रसूल अल्लाह, इसने नहीं मेरे पर ज्यादती की, मैंने इसको कहा था, इसने नहीं मेरे पर ज्यादती की। मैंने कहा, अगर सोच रही थी ये वाकया सुन के कि अगर हम होते ना तो हमने और ज्यादा होके कहना था, अब पता चलेगा, अब देखो तुम्हारा क्या करते हैं। जब हमें कहीं से सपोर्ट मिल रही हो तो हम तो फौरन और ज्यादा वो हो जाते हैं कि देखो अब मैं तो जाहिर है एक मेरा पल्ला भारी है, जब हमारा पल्ला भारी हो तो फिर हम क्या करते हैं। तो फरमाते हैं कि मैं अपनी गलती को मानता हूँ, इसने नहीं कुछ किया, मैंने किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त वो तारीखी बात फरमाई थी, आपने फरमाया था अल्लाह ताला ने मुझे मनसब रिसालत पे फाइज किया, लोगों ने मेरी तकजीब की जबकि उमर अबू बकर सिद्दीक ने मेरी तस्दीक की, अबू बकर सिद्दीक ने अपनी ज़ात और माल से मुझे दिलासा दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मर्तबा फरमाया क्या तुम मेरे साथी को छोड़ नहीं देते कि मेरे लिए छोड़ दो इसको, इसको ईज़ा ना दो। इसके बाद कभी भी किसी ने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कोई तकलीफ नहीं थी। और इससे पता चलता है कि जो लोग आज उनकी शान में गुस्ताखी करते और बुरा भला कहते, ख़ास तौर पर आप, मैं बयान नहीं करना चाहती कि कहाँ कहाँ पे वीडियोस हैं इंटरनेट पे, सबको पता है, तो इतनी ज़्यादा उनके बारे में ऐसी बात की जाती है, ऐसे सहाबी के लिए क्या कहेंगे जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमा दिया कि हज़रत उमर को भी सरजनश की, मेरे सहाबी को मेरे लिए छोड़ दो। तो जब हिजरत का वक्त आया था तो उस वक्त हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि आप निकलेंगे, तो नबी अलैहिस्सलाम को इससे पहले ही अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कई दफ़ा कह चुके थे कि मैं हिजरत का इरादा रखता हूँ, मैं हिजरत कर लूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा उनको कह दिया कि आप जल्दी ना करें, उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपको कोई साथी दे दे हिजरत के लिए। तो वो खुश हो गए, उनको लगा कि कुछ इशारा है, हो सकता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ मिल जाए मुझे हिजरत के लिए। उन्होंने फौरन से दो ऊँटनियाँ यानी ली और उनको पालना शुरू कर दिया और इंतज़ार में थे कि कब अल्लाह ताला की तरफ से कोई ऐसी बशारत मिले। तो एक दिन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमूमन हमारे घर सुबह या शाम के वक्त आया करते थे, लेकिन एक दिन एक ऐसे वक्त में आए जो मामूल का नहीं था। तो ये लोग घबरा गए कि क्या ऐसा हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त आया नहीं करते, तो इस वक्त आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो आपने अबू बकर सिद्दीक से अर्ज की कि घर वालों के सिवा और कोई यहाँ पे ना हो, मैंने कोई बात करनी। तो उन्होंने फरमाया या रसूलल्लाह, यहाँ पे तो सिर्फ घर वाले ही हैं, बेटियां थी अपनी दोनों और कोई नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा, फिर हिजरत का हुक्म आ गया। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं सोहबती या रसूलल्लाह, आपकी सोहबत आपका साथ या रसूलल्लाह। आपने फरमाया कि हाँ, तुम मेरे साथ होगे।
आप सोचें कि उस वक्त अबू बकर सिद्दीक खुशी से रोने लगे और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मुझे नहीं पता था कि आज से पहले मैं नहीं ये जानती थी कि कोई खुशी से भी रोता है। इतनी खुशी, खुशी किस बात की थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ की, लेकिन ये साथ तो बड़ा रिस्की साथ था, उसके ऊपर खुशी, सुभान अल्लाह। तो उस वक्त हमें पता चलता है कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो इतने दिन से इंतजार कर रहे थे, तो जल्दी जल्दी तैयारी उन्होंने पकड़ी। और आपको पता है नबी अलैहिस्सलाम जब रात का पहला पहर गुजर गया तो अपने घर से निकले थे, उस वक्त जब आप सब जानते हैं मुहासरा किया हुआ था काफरों ने उनके घर का, तो अपने घर से निकले अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर आए। और यहाँ पे आप देखें कि हजरत अस्मा ने जो खाने को पैक किया हुआ था उसको बंद करना होता है ना पोटली से, जैसे तोशादान को जिसमें खाना रखा हुआ, तो उसको बंद करने के लिए कोई चीज नहीं थी, तो अपना अजार बंद निकाला और उसके फाड़ के दो टुकड़े किए और एक से वो जो बास्केट तो नहीं कह सकते, वो जो पोटली तोशादान जो था उसको बंद किया। तो इसलिए उनका लकब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़ातुन नताकईन, दो अजारों वाली। तो अब आपको पता होना चाहिए ये किसका लकब है। अब वहां से जी अभी मैंने आपको इसीलिए रिवाइज कराया कि कौन की हज़रत अस्मा कौन है, है ना। अब अगर आगे स्टोरी जाती है और आपको यही ना पता हो कि हज़रत अस्मा कौन थी तो फिर तो समझ ही नहीं आएगा ना, लॉस्ट हो जाएंगे। इसलिए आप अपने नोट्स पढ़ के आए कि हमने क्या पढ़ा था पिछली दफा, ठीक है। अच्छा अब ये जब यहां से निकले हैं तो रात का अंधेरा है और कहा जाता है कोई 3-4 मील के फासले पर गारे सौर था। और गारे सौर ऐसी जगह है कि जो कोई बहुत बड़ा गार नहीं है, बहुत तंग सा गार है, बहुत छोटा सा गार है और इसके अंदर हार्डली दो बंदे बस जा सकते हैं, समझ लें एक क्रैक सा है उसके अंदर थे। इसीलिए तो जब काफिर आए थे तो बहुत चांस था कि वो देख लें इनको। तो यहाँ पर जब आए तो इस गार के बाहर थे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैं अंदर जाता हूँ, आप बाहर ठहरे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर ठहरे तो उन्होंने अंदर जाके कपड़े से सारा गार पहले साफ किया कि अंदर कोई कीड़ा मकोड़ा ये चीज ना हो, और उसमें जो सुराख थे उसमें कपड़े फंसा दिए कि कोई चीज जहरीली ना निकले। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी गोद में अपना सर रखे और सो गए। एक सुराख था जो जिसमें कुछ नहीं था, उस पे उसके आगे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना पैर मुबारक रख दिया। और जैसे कि आपको पता है ये मशहूर बात कि उस में सांप था और वो सांप जब उनके पैर को डसा है तो इस कदर शदीद तकलीफ हुई है कि अब सी भी नहीं कर सकते थे, हिले भी नहीं, लेकिन इतनी तकलीफ थी कि आंखों से आंसू बह पड़े। और वो आंसू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पे जब पड़े हैं तो नबी अलैहिस्सलाम उठे और पूछा है कि क्या हुआ है अबू बकर, तो फरमाया मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो, मेरे मुझे सांप ने काट लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त उस मकाम पर अपना लुआब लगाया और इससे जहर का असर दूर हो गया। यहाँ पे होते हुए अब 3 दिन यहाँ रहे हैं। अब इन 3 दिनों के अंदर हजरत अस्मा खाना लाया करती थी और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पूरी यानी फैमिली इसके अंदर इन्वॉल्व थी कि अब्दुल्ला जो थे छोटे लड़के थे उनकी ड्यूटी बाप ने ये लगाई कि आप सारा दिन मक्के में घूमेंगे और सारी जो खबरें होंगी वो ला के मुझे दिया करेंगे। तो वो सारा दिन घूमते फिरते, अब छोटे लड़के को कोई इतना ज्यादा यानी तवज्जो नहीं देता ना, तो अब इधर से बात सुनी उधर से ये क्या मंसूबे बना रहे हैं क्या कर रहे हैं, तो वो सारी खबरें ला के
तो इनको दिया करते थे। और आमिर बिन फहीरा, अब आपको अगर नहीं पता होगा आमिर बिन फहीरा कौन है तो फिर लॉस्ट होंगे। तो आमिर बिन फहीरा बकरियां चराते भेजे जाते थे और वो उन निशानों को, कदम के निशानों को जो अब्दुल्ला के होते थे या हज़रत अस्मा के होते थे, उनको वो बकरियां मिटा देती थी जब चल के जाती आती थी। और क्या होता था कि गार के करीब चले जाते थे शाम को और बकरियों का दूध धो के और उनको दिया करते थे। उधर क्या हुआ, जब उन्होंने, काफरों ने मुहासरा किया हुआ था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का, तो उन्होंने जब देखा कि ये तो निकल गए हैं, तो वो इतने गुस्से में आए और उन्होंने ये मंसूबा बनाया कि अब हम इनको छोड़ेंगे तो नहीं। उन्होंने एक ऐलान करा दिया कि जो इनको डेड और अलाइव लेकर आएगा उसको 100 ऊंट इनाम दिए जाएंगे। 100 ऊंट बहुत बड़ी रकम होती थी। तो जो वहां के लोग थे, काफिर थे, वो जाहिर हर तरफ तलाश में निकल गए। और इन बड़े बड़े सरदारों ने क्या किया कि एक खोजी को हायर कर लिया। उस जमाने में जो खोजी होते थे वो बहुत तेज होते थे, यानी उतने शार्प के आप अंदाजा कीजिए कि उस खोजी ने जब उसको साथ लेकर वो निकले हैं तो उसने ट्रेस कर लिए कदमों के निशान और उस पहाड़ के नीचे तक पहुंच गया। यहां तक वो आए हैं, पहाड़ के ऊपर तो मैं नहीं बता सकता कि किधर गए, यहां तक मगर आए। सुभान अल्लाह। तो अब वो काफिर हर तरफ, यहां से आगे कहां गए होंगे, पहाड़ पे ही होंगे या इधर उधर किधर गए होंगे। अब वो ऐसे थे कि जैसे भेड़ियों की तरह इनकी तलाश में। हत्ता कि वो वक्त आ गया कि जिस वक्त, सुभान अल्लाह, ये लोग पहाड़ के ऊपर ऐसे खड़े थे कि अब वकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने घबरा गए और फरमाया कि अगर इन्होंने अपने कदमों की तरफ भी देख लिया तो हमें देख लेंगे। ऐसे भी नीचे देखा ना, ऐसे करके थोड़ा सा झांक लिया तो वो नजर आ जाने थे, कोई चीज नजर आ जाती, कोई पैर, कोई बिल्कुल सांस रोके। उस वक्त एक तो ये हमें पता चलता है वाकया के कबूतरी ने अंडे दे दिए थे, और दूसरा ये हमें वो ज़ईफ हदीस है वल्लाहु आलम के मकड़ी ने जाला बना दिया था, तो उन्होंने कहा यहाँ पे तो नहीं होंगे। लेकिन वो मकाम था कि जिस वक्त के सूरह तौबा की वो आयात उतरी हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया उस मौके पर कि जब उसने अपने साहब से कहा, और ये देखें साहब अल्लाह ताला ने कहा है उनको, सहाबी अल्लाह ताला ने कहा है कुरान में, सूरह तौबा की आयत 40 है, आप जाके देखिएगा कि जब दोनों गार में थे उसने अपने साथी से कहा। अब कौन इसको अब इनकार करेगा, जो लोग इसका इनकार करते हैं और उनको बुरा भला कहते हैं वो सोचें तो सही, कुरान कह रहा है कि वो उनके सहाबी थे। क्या उसने अपने साथी से कहा, ला तहजन, गम ना कर, इन्नल्लाह माना, हमारे साथ अल्लाह है। सानियस नईन, अल्लाह ताला ने फरमाया, दो में वो दूसरा था, जिनकी शान में आयतें उतर आए तो वो कैसे उन सहाबी की शान आप अंदाजा कर सकते हैं। किसी और सहाबी के लिए कुरान में ये नहीं आया कि वो उनके साथी थे, सिर्फ अबू सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए आए। तो उन्होंने उनको तसल्ली दी कि आप फिक्र ना करें, अल्लाह हमारे साथ है, आप गम ना करें। वो अपने लिए नहीं गम कर रहे थे, वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए परेशान थे कि आपको काफिर आ ना ले। और देखें ये सफर कोई पिकनिक का सफर नहीं था, कितना खतरनाक सफर था, जिसके अंदर वो इनके लिए ऐसे यानी बेताब थे, पकड़ने के लिए ऐसे बेचैन थे कि उन्होंने हर तरफ लोग दौड़ाए हुए थे, इतना बड़ा इनाम तक रख दिया और किसी तरह नहीं चाहते थे कि ये हमारे हाथ से निकल जाए। तो उस वक्त फिर अल्लाह ताला ने इनकी हिफाजत फरमाई, जिसकी अल्लाह हिफाजत करे उसको कौन पकड़ सकता है, इससे ये हमें पता चलता है जिसकी अल्लाह हिफाजत करते। तो फिर काफिर वहां से चले गए और 3 दिन तक ये लोग इसी गार में रहे। 3rd दिन के बाद 4th दिन फिर जिस वक्त के जरा मामला ठंडा हो गया और थोड़ा से उनकी कोशिशें भी, जाहिर है कितनी कोशिश करेंगे, कितनी भाग दौड़ करेंगे, तो जाहिर है जरा कोशिश उनकी ठंडी पड़ गई। तो अब उसके बाद वो लोग भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु निकले हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और इनके साथ वो 2 ऊंटनियों पे अब निकले हैं। अब इनके साथ आमिर बिन फहीरा थे और अब्दुल्ला इब्ने उरैकत, उरैकत मैं लिख देती हूँ यहाँ पे क्योंकि
दो लोग थे आमिर बिन फहीरा और अब्दुल्ला बिन उरई। ये तो आपको पता है कि इनके आजाद करदा गुलाम थे और ये जो है ये गाइड थे जो रास्ता दिखाने वाले हैं। और आई कैच ठीक है, ये गाइड थे जी। अब्दुल्ला बिन उरैकत जो थे ये तो एक हद तक पहुंचा के और वापस चले गए क्योंकि जाहिर है ये गाइड थे, और बाकी आमिर बिन फहीरा साथ थे ताकि कोई भी खिदमत गुजारी के लिए। तो जब ये लोग जा रहे हैं तो इतने में किसी ने देख लिया, उसने जाके मक्का में सुराका बिन मालिक बैठा हुआ था अपने दोस्तों के साथ, तो एक बंदा आया उसने कहा मैंने फलां जगह पे ना कोई दो तीन जाते हुए देखे, कहीं वही तो नहीं है जो तुम्हारे पास मोस्ट वांटेड है। एक बंदे ने आके कहा, कहीं से आ रहा था सफर से। अब सुराका के एकदम कान खड़े हो गए और उसको लालच आया और उसने सोचा कि ये ना हो कि सारे ही चल पड़े। उसने कहा नहीं नहीं वो तो मेरे ही बंदे हैं वहां पे देखने के लिए गए हैं ताकि कोई भी ना जाए। अच्छा, उनको उस तरफ से बेपरवाह करके वो घर गया, उसने घोड़ा पकड़ा और तेजी से घोड़ा दौड़ाता हुआ उस तरफ गया जिस तरफ के उस बंदे ने बताया था कि मैंने तीन लोगों को देखा। तो सुराका कहता है कि जब मैंने उनको दूर से देखा ना, सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, देख रहा हूं कि एक जो आदमी है कभी आगे जाता है कभी पीछे जाता है, कभी आगे जाता है कभी पीछे जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछ रहे हैं कौन है ये अबूबकर सिद्दीक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछ रहे हैं अबूबकर क्यों तुम कभी आगे जाते हो कभी पीछे, के फरमाया कि मैं सोचता हूँ जब कभी आगे जाता हूँ तो सोचता हूँ कहीं पीछे से आके कोई आपके ऊपर हमला ना कर दे, जब पीछे जाता हूँ तो सोचता हूँ कहीं दुश्मन आगे से आके आपके ऊपर हमला ना कर दे, तो बेचैन है कभी आगे कभी पीछे। सुराका कहता है एक बंदे को देखा, बाकी जो दो है वो आराम से जा रहे और एक है वो कुरान की तिलावत कर रहा। अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जब देखा कि एक आदमी पीछे आ रहा है और चंद नेजों का फासला रह गया था, मतलब इतने से वहां तक समझ लें जहां पे आप एंड में बैठे, चंद नेजों का फासला रह गया, तो इतना घबरा गया कि कोई आ गया पीछे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दुआ पढ़ी, अल्लाहुम अक्फिनीहिम बिमा शिता, अल्लाह ताला हमारे लिए काफी होगा जैसे तू चाहता, जैसे भी कर इसको तू हमें हमारी हिफाजत कर। तो सुभान अल्लाह हुआ ये कि सुराका का जो घोड़ा था, हालांकि सख्त पथरीली जमीन थी, उसका घोड़े के पैर अंदर धस गए। अब वो घोड़ा निकल नहीं रहा उससे और वो आगे जा रहे, तो उसने कहा कि जरूर कोई मामला है। उसने अपने तीर निकाले, वो उस वक्त ना फाल निकालते थे तीरों से, उसने अपने तीर निकाले और तीर फेंके कि मैं जाऊं कि नहीं जाऊं, तो जो तीर निकला वो ये था कि मत जाओ, अल्लाह की मदद। उसने कहा नहीं, फिर भी उसने कहा नहीं, इतना लालच था ना कि मैं जाऊंगा जरूर। फिर अपने घोड़े को संभाला निकाला, फिर गया आगे, फिर आगे जाके घोड़े के पैर धंस गए। कहता है उस वक्त मुझे पता चल गया इनका मामला जो है सारी दुनिया में फैल के रहेगा। वहीं पर रुक गया और उसने पुकारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उसने कहा कि मैं वापस चला जाऊंगा, मेरे लिए दुआ कीजिए और मुझे अमान दे दें। सो इंटेलिजेंट, उसको पता था कि इनका मामला सारी दुनिया में अब फैल जाएगा, तो किसी दिन तो ये फाते हो जाएंगे, जरूर अल्लाह इनके साथ है, तो मुझे अमान दे दें, मुझे अमान लिख दीजिएगा, आप मुझे अमान देंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हम तुम्हें अमान देंगे। तो फिर अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि तुम वापस चले जाओ, उसने कहा मैं वापस चला जाता हूँ बस आप मुझे अमान दे दें। आपने अमान दे दी तो अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि हमारा मामला जो है ना किसी को जाके बताना नहीं। उसने कहा कि मैं नहीं बताऊंगा। जब वो पीछे पलटने लगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ सुराका वो क्या वक्त होगा जब किसरा के कंगन तुम्हारे हाथों में होंगे। वो हैरान है किसरा के कंगन मेरे हाथों में होंगे, ये खुद अपनी जान बचाते जा रहे हैं। और हजरत उमर के वक्त में जब फतह हुआ था किसरा के कंगन वाकई आए थे और हजरत उमर ने इसको बुलाया
और उसको हाथों में पहनाई है कंगन। सुभान अल्लाह। फिर उसके बाद जब आगे गए हैं तो दूसरा वाक्या एक और आपको इसका बताते हूँ कि एक काफला गुजर रहा था, और काफले ज्यादातर लोग जो ना हजरत अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला पहचानते थे, इसलिए पहचानते थे क्योंकि ये तो इतना सफर करते थे, कभी शाम यमन वगैरह ट्रेडिंग के लिए जाया करते थे, तो वो पहचानते थे। तो वो जब गुजरे तो उन्होंने उनके साथ अलग सलग की अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला उनके साथ, और पूछा ये कौन है जो आपके आगे जा रहे हैं? अबूबकर कौन है? सिद्दीक है। झूठ कैसे बोले, कैसे झूठ बोले, और सच बोल देते हैं तो क्या होगा, भांडा फूट जाएगा। तो अब करें तो करें क्या, ना झूठ बोलना है और ना सच बोलना है। तो आगे से क्या फरमाते हैं, ये वो है जो मुझे राह दिखाता है। अल्लाहु अकबर, ये मेरा रहबर है और वो उसमें कोई झूठी नहीं। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। फिर गए आगे तो आप उस वक्त शाम का वक्त हो रहा था, दोपहर का वक्त हो रहा था और सख्त गर्मी थी, और उस वक्त एक चट्टान करीब थी, वहां पर जाके अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ने उसमें एक साये की जगह ढूंढी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहां पे आराम करने के लिए बिठा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पे कुछ देर के लिए लेट गए, और ये गए कहीं से जाके मैं कुछ सामान लेकर आऊं कुछ खाने पीने का, तो देखा कि एक गडरिया जा रहा था, उसे पूछा ये बकरियां किसकी हैं? उसने कहा फलां बंदे की। फिर पूछा कि किसमें से कोई दूध देती है? तो उसने कहा कि हाँ ये दूध देती है। उन्होंने उससे कहा कि तुम अपने हाथ साफ करो और पहले बकरी के थनों को गर्दो गुबार से अच्छी तरह पाक करो, साफ करो, और फिर उसका दूध निकाला, फिर ठंडा किया, पानी मिलाया उसमें, ठंडा किया उसको, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाके दिया कि आप ये नोश फरमाएं। ये एक वाकया। अब सारे आप वाकयात ना थोड़ी थोड़ी हेडिंग के साथ लिखते जाइए। फिर आपको पता है कि मशहूर वाकया उम्मे माबत के साथ जो रास्ते में उम्मे माबत का घर आता था, वो एक ही घर था, जैसे कोई बद्दू लोग रहते हैं ना डेजर्ट्स के अंदर, कोई एक कच्चा मकान आपको पता है होता है कहीं। तो उम्मे माबत वो खातून है जिन्होंने वो अशार की कहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कि जो आज भी आप सीरत की किताबों में देखेंगे कि आपका हुलिया मुबारक कैसा था, आपकी शक्ल कैसी थी, आप कैसे थे। तो वो घर में अकेली थी, ये दोनों जब पहुंचे अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो पूछा कि कुछ है आपके पास खाने पीने को, हम मुसाफिर हैं। उसने कहा कि मेरी बकरियां तो वो चराने के लिए लेकर गए हैं और मेरे पास तो घर में कुछ भी नहीं है। पूछा कोई और बकरी है? उसने कहा ये एक बकरी है लेकिन इसका भी दूध सूख चुका है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम इजाज़त दो तो हम इसका दूध धो लें। उसने कहा आप देख लें। आपने बिस्मिल्लाह पढ़ी और उस बकरी का दूध निकाला तो पूरा बर्तन भर गया। जब बर्तन भर गया सुभान अल्लाह, तो अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देते हैं कि आप पिए। फरमाया नहीं आप पिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिया, फिर आपने अबूबकर सिद्दीक को दिया, आप पिए। कहते नहीं आप पिए। फिर तीसरी दफा इसी तरह हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आप पिए, उन्होंने फरमाया नहीं आप पिए। फिर अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मेरे महबूब ने पिया और मैंने देखा और मेरा पेट भर गया। अल्लाहु अकबर। ऐसी खूबसूरत बातें हैं उनकी मोहब्बत की कि इंसान सोचता है कि क्या मोहब्बत थी, पी वो रहे हैं पेट मेरा भर गया। जब किसी से मोहब्बत होती ना तो ऐसा होता है। फिर जब मदीना पहुंचे हैं तो वहां पर सब इंतजार कर रहे थे, और आपको पता है कि बड़ा इस्तकबाल हुआ इनका, और अंसार जौक दर जौक आने लगे मिलने के लिए, देखने के लिए, जियारत करने के लिए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी से तशरीफ फरमा थे और हज़रत अबूबकर सिद्दीक खड़े होकर इस्तकबाल कर रहे थे। अब सारे अंसार ने तो देखा नहीं हुआ था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है, तो वो समझे कि अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो उनके गिर्द जमा होना शुरू किया। तो अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने अपना कपड़ा लिया और उसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर शेड कर दिया। तब लोगों को पता चला अच्छा ये अल्लाह के नबी है। सुभान अल्लाह। और फिर जब यहाँ से आपको पता है कि मदीना पहुंचे, तो मदीना की आबो हवा जो थी वो मक्का से डिफरेंट थी। मक्का की ड्राई है और मदीना की ह्यूमिड है, तो वहां पर आए तो
काफी लोग बीमार हो गए और अब बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला बीमार हो गए। और तब इनसे जब आके आयशा रजी अल्लाह तआला ने इनका हाल पूछा तो उस वक्त उन्होंने क्या फरमाया, कुछ शेर कहे जिनका तर्जुमा ये था कि हर आदमी इस हालत में अपने अहलो अयाल के साथ सुबह करता है कि मौत उसके जूते के तस्मे से भी ज्यादा करीब तर होती है। वो भी मौत को याद रखने वाले थे। फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ने यह हाल देख के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, कैफियत बयान की कि वो तो इस तरह से उनकी हालत है, तो आप दुआ कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ये दुआ की थी कि अल्लाह ताला तू मक्का की तरह बल्कि इससे भी ज्यादा मदीना की मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा कर दे और इसको बीमारियों से पाक कर दे और इसके सार मुद में बरकत दे दे और इसके वबा को मुंतकिल कर दे यहाँ से जुफा की तरफ। तो आपको पता है फिर तब से आप देख लें सबकी मोहब्बत मदीना के लिए कितनी है और दिल कैसे खिंचता है मदीना की तरफ, और अल्लाह ताला ने वहां पे भी बरकत उसी तरह रख दी है जैसे कि मक्का में रखी है। फिर इसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया कि मस्जिद नबवी की तामीर का जब वक्त आया तो इन्होंने ही वो जगह खरीद के दी थी जो कि मस्जिद की तामीर के लिए थी। इसके बाद इन्होंने जब मदीना आ गए तो इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि आप अपनी बीबी की रुखसती कर लें हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की, तो आपने फरमाया कि मेरे पास तो मेहर देने के लिए पैसे नहीं है। तो खुद एज अ फ्रेंड आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैसे दिए कि आप यही दे दें यही मेहर। सुभान अल्लाह, अपनी बेटी के लिए खुद दे रहे हैं। फिर इस तरह हमें पता चलता है कि आपका मकाम और मर्तबा इतना ज्यादा था कि एक दिन नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा सहाबा कराम से कि आज कौन है जो कि रोजा रखे हुए, तो कोई और नहीं बोला सिर्फ अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि मैंने रोजा रखा हुआ। फिर पूछा कौन है जो आज किसी जनाजे में शरीक हुआ, तो फरमाया मैं। फिर आपने पूछा कि कौन है जो जिसने किसी मिस्कीन को खाना खिलाया, अभी सुबह का वक्त था, फरमाया मैंने। फिर आपने पूछा कौन है जिसने आज किसी मरीज की इयादत की है, फरमाया मैंने। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसमें ये सारी नेकियां जमा हो जाएं, देखिए किसी ने तो एक काम किया होगा, किसी ने दूसरा किया होगा, किसी ने तीसरा किया होगा, इन्होंने सारे ही काम कर लिए, तो फरमाया वो जन्नत में दाखिल होगा। तो इससे हमें पता चलता है कि नेकियों में खैर के कामों में कैसे सबकत ले जाने वाले थे। इसी पे इमाम मुजनी कहते हैं कि इनके बारे में ये है कि ये नहीं कि नमाज पढ़ने में रोजा रखने में सिर्फ आगे थे बल्कि इनका जो यकीन था अल्लाह पर ईमान था वो इतना ज्यादा था और जो इखलास इनके अंदर था कि हर खैर के काम में आगे बढ़ने वाले थे। यानी वो ये नहीं थे कि इंतजार कर रहे हो कि कोई करेगा तो फिर हम करें। हम कैसे काम करते हैं, हमारा काम का तरीका ये होता है कि हम दूसरों को देखते हैं सोचते हैं अच्छा वो कर रही है तो फिर मैं कर लेती हूँ, या दूसरों से हमें आइडिया आता है कि अच्छा आजकल सारे ये चीज कर रहे हैं तो चलो हम भी कर लेते हैं। लेकिन वो ऐसे नहीं थे, वो लीड करते थे, उन्होंने अपने स्टैंडर्ड्स इतने हाई रखे थे कि उनको किसी की जरूरत नहीं थी कि कोई लीड करे तो हम उसके पीछे चले, वो खुद आगे बढ़ने वाले थे। ऐसे ही तो नहीं साबकून और अवलून में। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा फरमाया कि जिसने अल्लाह के रास्ते में जोड़ा दिया यानी दो चीजें दी उसे जन्नत के दरवाजों से पुकारा जाएगा, ऐ अल्लाह के बंदे ये तेरे हक में बहुत बेहतर है, नमाजियों को जन्नत में नमाज के दरवाजे से पुकारा जाएगा, मुजाहिदीन को जिहाद के दरवाजे से पुकारा जाएगा, सदका और खैरात करने वालों को सदके के दरवाजे से और रोजेदारों को बाबुर रयान से पुकारा जाएगा। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि कितने अच्छे वो लोग हैं जिनको पुकारा जाए कि जन्नत के दरवाजों से उनको उनके नाम लेके कहा जाए कि इधर से आए इधर से आए। तो पूछा कि या रसूलल्लाह कोई ऐसा भी है कि जिसको सारे ही दरवाजों से पुकारा जाए, फरमाया है अबू बकर मुझे उम्मीद है कि वो खुश नसीब तुम हो कि यानी उस दिन क्या आलम होगा। हालांकि कोई फर्क नहीं पड़ता अगर एक दरवाजे से भी कोई चला गया, जाना तो जन्नत में है, लेकिन उनका ऑनर देखें कि हर दरवाजे से कहा जाए अबू बकर सिद्दीक आप इधर से आए, अबू बकर सिद्दीक आप इधर से आए, कितना बड़ा ऑनर है।
इसी तरह इन्होंने तमाम जंगों में हिस्सा लिया। ये एक वाहिद सहाबी ऐसे हैं कि जिन्होंने हर जंग में हिस्सा लिया, किसी जंग में भी ये पीछे नहीं थे। इसे आप जंगे बदर का आप देख लें कि जंगे बदर में आप बताए 2 हिजरी में जंगे बदर हो गई थी, जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा था, सहाबा से पूछा था कि आप मशवरा दें कि क्या किया जाए, पता चल गया था कि कुफार का लश्कर आ रहा है, तो आप मशवरा दें। तो सबसे पहले आपको पता है बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया था कि हम आपके साथ हैं, उसके बाद हज़रत उमर, उसके बाद हज़रत मिक़दाद। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असल में अंसारियों से पूछना था कि आप हमारे साथ चलेंगे या नहीं, फिर साद बिन मुआज़ ने बोला था। हर चीज में आप देखेंगे पहल करने वाले थे। इसी तरह जिस वक्त के जंग का मौका आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक शामियाना से लगा दिया गया था, उसके नीचे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खड़े हैं और अल्लाह ताला से दुआएं कर रहे हैं, या अल्लाह ताला ये तेरी छोटी सी जमात है, अगर आज ये शिकस्त खा गई तो तेरा नाम लेने वाला इस दुनिया में कोई नहीं रहेगा। इतनी ज्यादा आप पे गिरिया तारी था, इतना ज्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से रो रो के दुआएं कर रहे थे, और हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे चादर थी वो गिर गई तो आगे बढ़े और चादर आपके कंधों पे डाल के फरमाया बस कर दें, अल्लाह ताला ने आपकी सुन लिया, बस कर दें, आप काफी हो गया, बस कर दें। फिर इमाम सुयूती कहते हैं कि सुभान अल्लाह, ये वो जंग थी ना जिसमें अभी तक कई लोग जो के मुसलमान नहीं हुए थे और इन मुसलमानों के रिश्तेदार थे वो इस जंग में लड़ने के लिए आए थे, और उनमें एक बहुत बड़ा नाम कौन हो सकता है कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, अब्दुर्रहमान, अब्दुर्रहमान जो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सके भाई थे। रिलक्टेड ना हो, अच्छी तरह नोट्स पढ़ के आएंगे तो फिर जोर से बोल लें कि भाई थे, हाँ कॉन्फिडेंस से बोले भाई थे उनके बेटे, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे उम्मे रुमान से, जो वो भी काफरों की तरफ से लड़ने के लिए आए थे। और सुभान अल्लाह के कैसा मौका होगा कि, और वो बड़े, वो भी बड़े अच्छे तीरंदाज थे, तो कैसा मौका होगा कि बाप भी उस जंग में है और बेटा भी है, और वो बाद में मुसलमान हुए थे, तो जब मुसलमान हुए ना तो क्या फरमाते हैं अपने बाप से कि अब्बा जान उस जंग में आप कई मर्तबा मेरी तलवार की जद में आए लेकिन मैंने आपको छोड़ दिया। तो आगे से फरमाते हैं ऐ अब्दुर्रहमान, अगर तू मेरी तलवार की जद में आता तो मैं तुझे ना छोड़ता। कैन यू इमेजिन, इसलिए कि उनके लिए माँ बाप, बेटा बेटी ये बाद में आते थे, दीन पहले आता था। हमारे लिए सब पहले हैं, दीन आखिर में है। दीन चल जाए तो चल जाए, नहीं चले तो कोई मसला नहीं है, अल्लाह गफूर रहीम है, माफ कर देगा, छोड़ो। बाकी सब प्यारे हैं, दीन प्यारा ऐसे नहीं है। फिर जब बदर के कैदी जो थे वो आए तो आपको पता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया, तो इन्होंने ये मशवरा दिया था कि ये हमारे रिश्तेदार हैं तो इनको छोड़ दिया जाए, इनका ले लिया जाए, फिदिया ले लिया जाए और इनको छोड़ दिया जाए। और हजरत उमर ने क्या कहा था कि हर कोई अपने अपने रिश्तेदार को पकड़ ले और उसको कत्ल करे, हमारे से लड़ने के लिए आए, आज हम बताएंगे कि कौन अपने ईमान में कितना सच्चा है, अपने रिश्तेदारों को पकड़ो और उनको कत्ल करो। तो आप सल्लम ने फरमाया कि लोगों में कई लोग हैं जिनके दिल नरम होते हैं जैसे दूध की तरह और कई लोगों के दिल सख्त होते हैं, तो फरमाया अबू बकर सिद्दीक तुम ईसा अलैहिस्सलाम की माने तो, कि उन्होंने फरमाया था इन तो अदब हूँ इन न हम इबादक, ए अल्लाह तू अगर इनके ऊपर अजाब दे तो तू तू जिसको मर्जी अजाब दे, तेरे बंदे हैं, और अगर तू इनको माफ कर दे तो तू अजीज और हकीम है। और ए उमर तुम नूह अलैहि सलाम की तरह, कि नूह अलैहि सलाम ने फरमाया था रब्बी ला तज़र मिन अल काफिरीन दियारा, ऐ अल्लाह काफरों का कोई घर ना छोड़ना, या मूसा अलैहि सलाम ने जैसे फिरौन के लिए बद्दुआ की थी। तो दोनों ही ठीक हैं, किसी को भी ये नहीं कहा कि कोई इनमें से कम है किसी से, या इस चीज की मजम्मत नहीं की थी, बल्कि दोनों ही चीजें जरूरी हैं। बाज दफा सख्ती जरूरी होती है, बाज दफा नरमी जरूरी होती है, दोनों किस्म के लोग काम के हैं, एज लॉन्ग एज वो दीन के लिए काम करने वाले और उससे सिंसियर हो। और आपको पता है कि ग़ज़वा उहद में भी उस वक्त जब पांसा पलट गया था जंग का और मुसलमान तितर बितर हो गए थे,
तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे उस वक़्त भी, और इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया था। और हाँ, एक बात बदर से मुझे रह गई है, अब आई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ए अबू बकर, हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत अली से फरमाया था कि आपके साथ, आप में से एक के साथ जिब्राइल अलैहि सलाम है और एक के साथ मीकाईल अलैहि सलाम लड़ रहे हैं। कितनी बड़ी बात है। तो फिर उनको फिदिया देके छोड़ दिया, और फिर उसके ऊपर कई और अल्लाह ताला की तरफ से बात आई थी कि अल्लाह ताला को ये चीज से ज्यादा बेहतर चीज जो हजरत उमर का फैसला था वो अल्लाह ताला को ज्यादा बेहतर लगा था। तो फिर जिस वक्त उहद हुआ, उस वक्त ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डिफेंड करने के लिए खड़े हुए थे, और उसके बाद जब मुसलमानों को एक तरह से शिकस्त हो गई और अबू सुफियान उस पहाड़ी के पास आके खड़ा हो गया जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह ली हुई थी, तो उस वक्त उसने बुलंद आवाज से कहा था कि तुम में मुहम्मद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खामोश रहो, इसको कोई जवाब ना दे। फिर उसने सेकेंड क्वेश्चन कहा था, तुम में अबू कुहाफा का बेटा है। इससे पता चलता है कि उसको भी पता था, काफरों को भी पता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसका नंबर आता है। और जो लोग कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के बाद ये गलत खलीफा बने और ये ऐसे और किसी और को बनना चाहिए था, वो ये देख लें कि काफिर भी मुंह से क्या क्या बोल रहा है कि आप सल्लम के बाद अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नाम। और उसके बाद तीसरा उसने कहा कि तुम में उमर है। इससे आप इस को देख लें कि आप सल्लम के बाद किसका नाम और किसके बाद किसका नाम आया। इसी तरह गजवा बनू मुस्तलक में जब हाँ, एक और बात कि जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था लोगों से कि आप लोग, जब ये काफिर चले गए थे, कि आप लोग जाएं और इनका ताकुब करें, तो उन ताकुब करने वालों में भी, काफिरों का ताकुब करने वालों में भी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शामिल थे। फिर ग़ज़वा बनू मुस्तलक में आप मालूम है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हार गुम हो गया था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव डाला हुआ था वहां पे, तो आपने सहाबा से फरमाया कि आप लोग ढूंढे हार को। सब वहां पे ठहर गए, लोगों ने आके अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि ये क्या बात हुई कि देखें सारे मुश्किल के अंदर पड़ गए हैं और आपकी बेटी का हार जो गुम हो गया। तो उनको इतना गुस्सा आया, वो आए तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बैठी हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक उनके गोद में है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे हैं, तो आके उनको खूब डांटा वांटा, फिर उसके बाद चले गए। फिर उसके बाद क्या हुआ कि अब जब सुबह हो रही है और पानी उनके पास था नहीं, तो पानी नहीं है तो अब किस तरह वजू करें। फिर आए हैं और फिर अब बस नहीं चल रहा है, और फिर ना अपनी बेटी के चौके लगाए, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला ना कहती हूँ कि मैं फिर भी नहीं हिली कि आप सल्लम कहीं जाग ना जाए। और उसके बाद आप सल्लम जब उठे हैं तो तयम्मुम की आयतें उतरी हैं। तब एक शख्स ने कहा कि ए अबू बकर सिद्दीक, तुम्हारे खानदान की ये पहली खैर नहीं है, यानी कितनी दफा तुम्हारे खानदान की वजह से हमें खैर मिली है कि तयम्मुम की जो आयतें हैं वो भी इनके खानदान की वजह से हमें मिली, कि आइंदा के लिए कभी भी जब भी किसी के लिए पानी का पाना दुश्वार हो तो उस वक्त तयम्मुम करके वो नमाज पढ़ सकता है। मुस्तलक, एक दफा इनके बहुत शदीद भूख का आलम था, तो इनका एक गुलाम था जो आया और उसके पास कुछ खाना था, उसने इनको दिया, तो इन्होंने वो खाना खा लिया, बहुत दिन के भूखे थे। तो उसके बाद उसने कहा, आपने मेरे से पूछा नहीं मैं ये खाना किस तरह से लेकर आया, पहले तो आप हमेशा पूछते हैं, तो पूछा कि क्या किस तरह से लेकर आया। कहता है कि जब मैं जहालत के ज़माने में था तो उस वक़्त मैंने एक कहानत की थी, किसी को कोई पेशीन गोई जैसे नहीं होता कि भाई फॉर्चून टेलिंग जो होता है, तो मैंने वो उसको बताई थी, वो उनकी ट्रू हो गई, तो उन्होंने मुझे ये दिया। तो उनको इतना हुआ कि नहीं ये तो सही नहीं, हालांकि इसमें कोई, लेकिन इतनी हराम की ऐसी बात नहीं थी, क्योंकि वो कमाई हराम की थी उस वक्त जहालत की। अब उन्होंने अगर दिया तो इस बंदे के लिए हराम है, लेकिन आगे आप किसी को कोई चीज दे दें तो वो हराम नहीं रहती। तो लेकिन इतने ज्यादा केयरफुल थे कि कोशिश करें कि अब मैं उस खाने को निकाल दूं। अब वो खाना तो निकल ही नहीं रहा था क्योंकि भूख इतनी थी, वो एक लुकमा लिया वो कहां से निकले, हत्ता के उंगलियां डाल डाल के उसको उगला के मेरे अंदर कोई हराम का लुकमा ना चला जाए।
इतने ज्यादा केयरफुल थे। एक दफा गुजर रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर से तो सुना कि अंदर से अपनी बेटी आयशा रजी अल्लाह तआला की बोलने की आवाज आ रही है, थोड़ा ऊंचा बोल रही है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। तो इजाजत मांगी अंदर आने की और अंदर गए और अपनी बेटी को खूब डांटा और उनको एक लगाने की भी कोशिश की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे आ गए। पर मैं नहीं, हमारे मियाँ बीवी का मामला है तो आप बीच में ना आए। तो फिर चले गए। फिर कुछ देर बाद कहीं से होके वापस आए तो घर से हंसने की आवाज आ रही थी, तो फिर इजाजत मांगी, फिर अंदर आए। फिर फरमाया कि जब आपकी लड़ाई के वक्त में मैं था तो अब सोचा कि आप खुश हैं तो उस वक्त भी। लेकिन इससे हमें पता चलता है खासतौर पर जो बेटियों वाले हैं कि कैसे उनको डील करना चाहिए। ये नहीं कि बस मेरी बेटी है तो मैं उसका ही साथ दूं और ये तो दामाद है तो इसको तो नहीं, नहीं, हक का साथ देना चाहिए हमेशा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी देखें कितना प्यारा हुस्ने सलूक था अपनी बीवियों के साथ। इसी तरह हमें ये पता चलता है कि हजरत उमर की बेटी जो है हजरत हफ्सा, जिस वक्त वो बेवा हो गई थी तो उन्होंने चाहा कि मैं इनका निकाह कर दूं, तो वो गए हजरत अबूबकर सिद्दीक के पास, गए हजरत उस्मान के पास गए। हजरत अबूबकर सिद्दीक ने तो कोई जवाब नहीं दिया, खामोश रहे। हजरत उस्मान के पास गए, उन्होंने भी कोई जवाब नहीं दिया। फिर उन्होंने, उनको बहुत दुख हुआ कि मेरी बेटी के साथ देखे उन्होंने शादी नहीं की। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह का पैगाम दिया तो उन्होंने अपनी बेटी का निकाह उनसे कर दिया। बाद में अबूबकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत उमर के पास आए और फरमाया कि आपने मेरे से पूछा था अपनी बेटी के लिए, लेकिन चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इशारतन बता चुके थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंटरेस्टेड हैं, इसलिए मैं कुछ नहीं बोला। अगर वो ऐसा ना करते और ऐसा ना होता तो मैं जरूर उनसे निकाह कर लेता, मुझे लगा कि आपको बुरा लगा होगा। और मैं, हाँ मुझे बुरा लगा था, लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं जो ना, वो तो अपनी बात बाद में बताएंगे, मैं पहले आपको बताता हूँ, मेरे पास सारी इंफॉर्मेशन, हम तो ऐसे ही करते हैं ना, वो तो अपनी खुशखबरी बाद में बताए, किसी की भी कोई बात हो, लेकिन हम फौरन मैसेज कैरियर बन जाते हैं कि हमने जरूर आगे बताना, पता है तुम्हें ऐसे है। लेकिन उन्होंने राज फाश नहीं किया। आप इससे देखें कि कैसे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का राज रखने वाले थे। इसी तरह ये जो मैं आपको वाकया बता रही ना, इसकी हेडिंग आप लोग लिख रहे हैं ना, इस तरह एक यहूदी था तो उसका नाम फुलहस था। ये हालांकि बहुत नरम मिजाज थे लेकिन जब दीन के नाम पे बात आती थी ना तो बहुत गैरत वाले थे। आप देखें, देखिए आप जितने भी नरम मिजाज हो, क्या बात है कि दीन के मामले में हमें उस तरह की नरमी, अपने मामले में तो उस तरह की नरमी उस तरह से नहीं आती, लेकिन दीन के मामले में जहां बात आती तो हमें बहुत नरमी याद आ जाती। जा रहे थे तो देखा कि चंद यहूदी बैठे हुए हैं, वो उनका कोई आलिम भी साथ बैठा था तो वो आपस में बातें कर रहे हैं। तो उन्होंने सोचा कि मैं इनको दीन की तबलीग करता हूँ, तो दीन का पैगाम उनको दिया। उनमें से एक ये आदमी बोला जिसका नाम फुलहास था, उसने कहा कि हमें तो खुदा की जरूरत नहीं है, उसको हमारी जरूरत है, वो हमसे कर्जे मांगता है, हमें तो उससे कर्जे मांगने की नहीं जरूरत थी, वो तो खुद हमारा मोहताज है, वो हमारी क्या मदद करेगा, हम तो उसकी मदद करते हैं। इनको इतना गुस्सा आया कि इन्होंने उसको थप्पड़ दे मारा। वो शिकायत लेकर गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये भी पहुंच गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या मामला है, तो बताया। वो साफ मुकर गया, इस पे कुरान में आयात उतरी है सूरह आले इमरान में कि लक़द समी अल्लाहु क़ौल लदीन क़ालू इन्नल्लाह फ़क़ीर व नहनु अग़निया, अल्लाह ने सुन लिया उनकी बात जिन्होंने कहा था अल्लाह फकीर है और हम अमीर हैं। आयत नंबर नहीं है मेरे पास। लक़द समी अल्लाहु क़ौल लदीन क़ालू इन्नल्लाह फ़क़ीर व नहनु अग़निया, तो यानी दीन के मामले में इतनी ज्यादा गैरत रखने वाले थे। ये ना समझिएगा कि अगर वो नरम थे तो इसका मतलब है कि वो हर एक की बात जैसे भी अल्लाह के ऊपर बात कर रहे हो, रसूल के ऊपर बात कर रहे हैं, तो सुन के जो है ना बहुत आराम से पेशेंस से, क्योंकि जो है ना बहुत दीन वाले हैं। तो ऐसी नरमी नहीं होनी चाहिए कि दीन की बात कोई ऐसी सुने, अल्लाह रसूल के ऊपर कोई ऐसी बात सुने और आपको गुस्सा ही ना आए और आप कहें मैं बहुत नरम मिजाज हूँ, आपको कोई गाली दे तो आपको बहुत बुरा लगे, लेकिन अल्लाह रसूल का नाम आ जाए तो फिर आपको कोई बुरा ही ना लगे, इसका मतलब कोई दीनी गैरत ही नहीं।
तो दीनी गैरत होनी इंसान के अंदर जरूरी है। यहाँ तक हम रखते हैं क्योंकि टाइम ओवर हो गया। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। और आज आप लोगों ने सेल फोन्स बंद रखे, इसका अल्लाह ताला आपको अजर अजीम दे। कैन एनीवन सजेस्ट अ बुक ऑफ सीरा? जी आप अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पे दारुस सलाम की बुक है इनके नाम से, अबू बकर सिद्दीक बायोग्राफी उनकी, वो ले लें या कोई भी बुक ले सकते हैं, लेकिन दारुस सलाम की बुक्स ऑथेंटिक होती हैं इसलिए वो ज्यादा बेहतर है कि अगर आप वो बुक ले लें उनकी कोई। ठीक है। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। 5 मिनट के लिए हम ब्रेक लेते हैं, आप लोग थोड़ा स्ट्रेच कर लें, बातें बातें कर लें तो आपस में। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नहीं जा पाऊंगी अभी भी, छोड़ के आई हूँ बाथरूम चला कर, जैसे ही निकल रही है मुझे बाथरूम लेके मैं तो अलबलाग से ले रही हूँ सहाबियात के, नहीं नहीं ऑनलाइन अलबलाग आप ऐसा करें उनको ना बोल दे, ये इनका नंबर दे दे, आप अपना नंबर दे दे, वो इनके तो देखे अगर इतने इनका नंबर अभी मैं अधूरा आपको बताऊंगी, इससे बेहतर है कि उसके अंदर आप सुन लें रिकॉर्डिंग। कोई नहीं है।
ये तो बता रही हूँ, पिछली दफा बताया था ना, ये देखिए दो बुक्स मैं आज लेकर आई, दो पिछली दफा लेकर आई थी और इतनी सारी बुक्स मेरे पास घर में पड़ी थी। क्योंकि ना किसी बुक में एक वाक्य है, दूसरा नहीं है, किसी में दूसरा है, तीसरा नहीं है, तो मैं तो इतनी जगह से कलेक्ट करके इसलिए तो मैं ये नोट्स लेकर आती हूँ, वरना तो मैं फिर बुक से ना पढ़ दूँ। एक बुक में है ही नहीं, अगर आपको कोई भी बुक मिलती है तो ले लो। क्या करेंगे, कोई कभी कोई आएगा, कभी कोई आएगा। खजूर रखी हुई है टीचर, वो ले जाए जिसने भी लेके जाए, जिसने चाहिए कर दे। सदीना पूछो रेडी। अस्सलाम वालेकुम, इंशाल्लाह क्लास शुरू होने वाली है, आप लोग प्लीज बैठ जाइए इंशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैर। कैसी हो अल्हम्दुलिल्लाह। الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
इंशाल्लाह ताला आज हम सेहत के आदाब के अंदर जो थर्ड पेज है इंशाल्लाह वहां से स्टार्ट करेंगे। हमने सेहत के आदाब में पढ़ा था पिछली दफा कि सेहत कितनी बड़ी नेमत है, और ये भी हमने पढ़ा कि सेहत सिर्फ खाने पीने से ताल्लुक नहीं रखती बल्कि इंसान की जो कितना वो चाको चौबंद है, उसकी एक्सरसाइज, उसके जहन, उसके ख्यालात, उसकी सोच, और इन सब का सेहत के साथ ताल्लुक है। और उम्मीद है कि आपने घर जाके अपनी सेहत को एक नेमत समझ के कुछ उसकी फिक्र की होगी, क्योंकि इसका फायदा तो तभी है ना जब आप थोड़ा सा अपनी सेहत का ख्याल रखना शुरू करें। और ज्यादा एक्चुअली होता ही है कि हम माएं जिस वक्त बच्चों में पढ़ती हैं खास तौर पर, तो वो अपनी सेहत का ख्याल रखना बिल्कुल भूल जाती हैं। इसी वजह से आप देखते हैं कि माएं अपने बच्चों के मुंह में ही निवाले ठूंस रही होती, उनको ये नहीं पता होता कि मैंने खुद भी खाना। तो अगर ऐसा ही करेंगे तो फिर हमारे बच्चों को कौन देखेगा अगर हमारी अपनी सेहत नहीं सही रहेगी। लेकिन हम सोचते हैं कि शायद इसी के अंदर बहुत मैं अच्छा कारनामा करी, बच्चों को जरूर देखें लेकिन अपनी सेहत का भी उतना ही ख्याल करें। तो हम यहाँ से पढ़ते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दुरूद भेजें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब रास्ते पर चलते तो नहायत जमे हुए कदम रखते और इस तरह कुव्वत के साथ चलते जैसे नशेबी जमीन में उतर रहे हैं। देखिये पहले हमने पढ़ा था कि हज़रत उमर ने देखा था एक आदमी को ऐसे बिल्कुल नहीव सी चाल चलते हुए, तो एक दुर्रा लगाया था कि सीधे होकर चलो। यानी इसके अंदर कोई नेकी नहीं कि इंसान अपने आप को ऐसे दिखाए कि मैं बड़ा देखो कितना नेक हूँ और ऐसे चल रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ऐसे नहीं है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने हारिस कहते हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा मुस्कुराने वाला कोई शख्स नहीं देखा। क्या मुस्कुराने का भी सेहत पे असर होता है? जी हाँ। तो बजाय इसके कि हम अपने चेहरे को हर वक्त तना हुआ रखें, वो भी हमारी सेहत के लिए बुरा है, ठीक है। मुस्कुराने से हमारे ऊपर भी अच्छा इफेक्ट होगा और नेकी भी मिलेगी। माशाल्लाह सब मुस्कुराए हैं तो कितने अच्छे लग रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आप लोगों को हंसता रखे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को जो दुआ सिखाई है इसका भी एहतमाम कीजिए। और ये दुआ क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट दुआ है। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊदु बिका मिनल हम्मी वल हुज़्न वल अज़्ज़ी वल कसल। अल्लाह ताला मुझे हम और हुज़्न, हम है क्या, परेशानी और गम, और अज़्ज़ के बिचारगी, यानी ऐसे इंसान के बिल्कुल ही आज़ी वाला यानी बेचारा सा हो जाए, और कसल जो है ना सुस्ती को कहते हैं, सुस्ती से, और दला दैन और जो कर्ज है उसके बोझ से, और गलबत रिजाल और लोगों के गलबे से अल्लाह ताला मुझे अपनी पनाह में ले ले। तो सुस्ती भी जो है इंसान की अक्सर इस वजह से होती है जब उसकी सेहत सही नहीं होती। आपको पता है जब आपका हीमोग्लोबिन लो हो तो खामखा नींद आती रहती है, सुस्त फील करते हैं, या बहुत मोटापा हो तो सुस्ती आ जाती है, तो उसका भी सेहत के साथ ताल्लुक है। लिहाजा सुस्ती से भी पनाह मांगी गई है। अपने जिस्म पर बर्दाश्त से ज्यादा बोझ ना डालिए, यानी ऐसा बोझ ना अपने आप के ऊपर डाल दें कि जो आप कर नहीं सकते और फिर अपने आप को इतना फोर्स कर रहे हैं उसको करने के लिए। जिस्मानी कुव्वतों को जाया ना कीजिए। जिस्मानी कुव्वतों का ये हक है कि इनकी हिफाजत की जाए और इनसे बर्दाश्त के मुताबिक एतदाल के साथ काम लिया जाए। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इतना ही अमल करो जितना कर सकने की तुम्हारे अंदर ताकत हो, इसलिए कि खुदा नहीं उकताता यहाँ तक कि तुम खुद ही उकता जाओ। ये वैसे हमारे लिए नहीं है, हम इतने पीछे, ये उन लोगों के लिए जो कि जैसे कि इतनी ज्यादा इबादत के अंदर, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक औरत को देखा था कि वो इतनी इबादत करती कि जब थक जाती तो टेक लगा के एक चीज लटकाई भी थी उसके साथ, लटक के भी फिर उसके बाद फिर नमाजें पढ़ रही हैं और ऐसे कर रही हैं। हम तो पहले ही जरा बैठ जाते ना कि आज थकावट है तो सुन्नतें भी छोड़ दो, नफल तो बाद की बात है। तो उनके लिए फरमाया कि इतना ही अमल करो जितनी तुम्हारी ताकत है। जैसे एक बंदा रोजे रखना शुरू कर दे या पूरी रात नमाज पढ़ना शुरू कर दे या ऐसे करे, तो इस तरह का अपने आप के ऊपर बोझ ना डाला जाए। अबू कईस रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ऐसे वक्त में हाजिर हुए जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज आनी चाहिए ना, खुतबा दे रहे थे। अबू कैस धूप में खड़े हो गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया तो वह साये की तरफ हट गए। यानी आप धूप में खड़े में हीट स्ट्रोक हो जाएगा, धूप की वजह से आप बीमार पड़ सकते हैं, तो खाम खा अपने आप को ऐसी चीज में ना डालो कि जो जो आपकी सेहत के लिए खराब हो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे भी मना फरमाया कि आदमी के जिस्म का कुछ हिस्सा धूप में रहे और कुछ साये में। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि अक्सर लोगों को ये पता नहीं होती
कि जब हम धूप सेकने लगते हैं ना, तुम्हारा आधा हिस्सा धूप में होता है, जैसे पांव धूप की तरफ कर लेंगे, कहेंगे ऊपर से काली ना हो जाऊं, तो साए के अंदर रहते हैं, तो वो नहीं। ठीक है, या तो पूरे साए में आ जाए या पूरी धूप के अंदर हो, ये आधे आधे के अंदर ये मना किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। कबीला हाबिला की खातून मुजीबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि एक बार मेरे अब्बा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ दीन का इल्म हासिल करने के लिए गए और दीन की कुछ अहम बातें मालूम करके घर वापस आ गए। फिर एक साल बाद दोबारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको पहचाना नहीं, तो उन्होंने पूछा या रसूलल्लाह क्या आपने मुझे पहचाना नहीं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, मैंने तो तुम्हें नहीं पहचाना, अपना तारुफ कराओ। उन्होंने कहा मैं कबीला हाबिला का एक फर्द हूँ, पिछले साल भी आपकी खिदमत में हाजिर हुआ था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये तुम्हारी क्या हालत हो रही है, पिछले साल जब तुम आए थे तब तो तुम्हारी शक्लो सूरत और हालत बड़ी अच्छी थी। उन्होंने बताया कि जब से मैं आपके पास से गया हूँ उस वक्त से अब तक बराबर रोजे रख रहा हूँ, सिर्फ रात में खाना खाता हूँ। आपने फरमाया तुमने खामखा अपने आप को अजाब में डाला और अपनी सेहत बर्बाद कर डाली। फिर आपने हिदायत फरमाई कि रमजान में महीने भर के रोजे रखो और इसके अलावा हर महीने एक रोजा रख लिया करो। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह एक दिन से ज्यादा की इजाजत दे दीजिए। फरमाया अच्छा हर महीने दो दिन रोजा रख लिया करो। उन्होंने फिर कहा कि कुछ और ज्यादा की इजाजत दीजिए। आपने फरमाया अच्छा फिर हर महीने में तीन रख लिया करो, जैसे अयाम बीत के हैं 13, 14, 15। उन्होंने कहा कुछ और इजाफा कर दें, तो आपने फरमाया अच्छा हर साल मुहतरम महीनों में रोजे रख लिया करो और छोड़ भी दो, यानी ऐसा हर साल नहीं करो। फिर आपने फरमाया अपनी तीन उंगलियों से इशारा फरमा के इनको मिला के फिर छोड़ दिया। इससे यह बताना मकसूद था कि रजब और शव्वाल और ज़िलक़ादा और ज़िलहज्जा ये हैं चार हुरमत वाले महीने, तो किसी साल इनमें रोजा रख लिया करो, किसी साल नहीं रखा करो। यानी ऐसे के लगातार बस रोजे रखते जाना, इतने कमजोर हो गए हैं, गिरने वाले हैं, काम खुद हो नहीं रहा, लेकिन बस रोजे पे रोजे रख रहे हैं। इसलिए खैर अब तो हम माशाल्लाह रोजे अपनी फिटनेस के लिए ही रखते हैं, तो हमें होता है कि हमारी डाइटिंग हो जाएगी, लेकिन वैसे कोई इबादत समझ के इस तरह से लगातार रोजे रखे जिससे आपको कमजोरी लाहक हो जाए, इसमें कोई इबादत की ऐसी बात नहीं है। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा देखा था ना एक आदमी, उसने क्या रोजा रखा हुआ है सफर के अंदर, अब वो पड़ा हुआ है, अब लोग उसकी खिदमत कर रहे हैं, तो फरमाया इससे बेहतर है वो लोग जिन्होंने नहीं रखा। क्योंकि देखिए फिर आप इस तरह गिर जाएं कि ना आप घर को देख सकते ना कुछ है, मैं बस रोजे से हूँ, आप मेरी सारी खिदमत मेरी करो, तो इसका कोई फायदा नहीं। तो आप या तो तीन रोजे वो महीने के रख लें या फिर आप हर हफ्ते पीर और जुमेरात का रख लें। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है मोमिन के लिए मुनासिब नहीं कि वो अपने आप को जलील करे। लोगों ने पूछा मोमिन भला कैसे अपने आप को जलील करता है? इरशाद हुआ वो अपने आप को नाकाबिले बर्दाश्त आजमाइश में डाल देता है जो आपसे नहीं उठाई जाती। देखिए हम में से हर एक की हिम्मत अलग है ना, कोई रख सकता है रोजा, कोई रात को दो घंटे जाग सकता है, कोई एक घंटा जाग सकता है, कोई आधा जाग सकता है, कोई नहीं कर पाता। तो हर एक की अपनी कैपेसिटी है, ताकत है, उसके मुताबिक इंसान चले। हमेशा सख्त कोशिश, जफा कशी, मेहनत, मुशक्कत और बहादुरी की जिंदगी गुजारी है। हर तरह की सख्तियां झेलने और सख्त से सख्त हालात का मुकाबला करने की आदत डाली और सख्त जान बनकर सादा और मुजाहिदाना जिंदगी गुजारने का एहतमाम कीजिए। यानी बहुत आराम तलबी जो है ना वो इस्लाम में पसंदीदा नहीं है। यू हैव टू बी टफ, ऐसे नहीं है कि बस अगर लाइट चली गई तो हाय बस अब हम तो बस खत्म ही होने लगे हैं, अब हम तो कभी रह ही नहीं सकते इस तरह, अब हम रोने बैठ जाएं और हम कहें कि हाय अब क्या होगा हमारा, चाय नहीं मिली तो तब हमारा बुरा हाल है, आज नाश्ता नहीं किया वो इतनी बड़ी बात हो गई कि नाश्ता नहीं किया आज। मतलब हम इतने ज्यादा अपने आप के अंदर ना तन आसानी में पढ़ चुके हैं कि मुझे बताएं जो हम ये पढ़ते हैं जब हमने अभी सूरह कहफ की है, तो आप बताएं कि जब दज्जाल आएगा तो क्या होगा हमारा, यहाँ और फितने आए तो क्या होगा, हमारे अंदर जरा भी ताकत नहीं है। जो इतने आराम तलब होंगे तो बताएं वो टफ हालात का मुकाबला कैसे कर सकते हैं, तो सख्त जान बने। इसलिए हजरत उमर ने एक दफा फरमाया, बड़ी प्यारी मुझे ये बात लगी कि अगर तुम्हारे पर बिस्तर है तो एक दिन बिस्तर पे लेटो, एक दिन जमीन पे भी लेट के देखो, तुम्हें बिस्तर की कदर आएगी। हम कहें कि हाय हमसे तो जमीन पे लेटा ही नहीं जा सकता, नहीं हो पाते बिल्कुल। तो सहल और नजाकत पसंद और काहिल और पस्त हिम्मत और दुनिया परस्त ना बनिए, क्योंकि अगर आप इतने लग्जरीज के अपने आप को आदी कर देते हैं ना,
गाड़ी में बैठे, पहले गाड़ी ठंडी होगी तो हम बैठ सकते हैं, वरना गाड़ी में हम बैठ नहीं सकते। आप किसी चीज में भी ले लें, कितने हम तन आसानी के आती है ना, कि हमें हर चीज में बस बेस्ट लग्जरी। इसने हम जब हाँ जुमरे के लिए भी जाते हैं तो हमारी इतनी मुश्किल हो जाती है कि हाय ऐसे बाथरूम में नहीं मैं जा सकती, हाय मैं ऐसे एसी के बगैर नहीं बैठ सकती, हाय मैं ऐसे नहीं कर। हम कितने अपने आप को हमने स्पॉइल किया हुआ, एक्चुअली वी आर स्पॉइल्ड। तो इतने अपने आप को लग्जरीज की आदि ना बनाइए। हम बच्चों को तो कहते हैं अपने बच्चों को, लेकिन असल में हमारा अपना भी ऐसा ही हाल है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुआज बिन जबल को यमन का गवर्नर बनाकर भेजने लगे तो हिदायत फरमाई कि मुआज अपने को ऐश कोशी से बचाए रखना, ऐश में ना पड़ना। इसलिए देखिए ना, अल्लाह ताला के जो बंदे फरमाया वो ऐश कोश नहीं होते, यानी बहुत लग्जूरियस लाइफ के आदि नहीं होते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी देखें कितनी सादा थी, सहाबा की जिंदगी कितनी सादा। अगर वो ऐसी जिंदगियां गुजार रहे थे जैसे हमारी हैं, तो कभी निकल सकते थे वो जंगों के लिए? कभी अपना पेट काट के किसी को दे सकते थे? एक एक पत्थर बांधा होता था पेट पे, और हम तीन तीन टाइम खाने खाते हैं। हमारे पास अगर अच्छा एपेटाइजर भी होना चाहिए, डिजर्ट भी होना चाहिए, अच्छा सब्जी है तो फिर गोश्त भी होना चाहिए, चावल है तो फिर रोटी भी होनी चाहिए, ये भी होना चाहिए, वो। कितने हम तन आसानी के आती हैं, कितनी सारी डिशेस बनाते हैं, फिर भी हमारे अंदर देखिए नाशुकरी ज्यादा है। और हालांकि उनके पास इतनी चीजें नहीं थी, फिर भी उनमें शुक्र गुजारी थी। ये ना समझ लें कि नेमतें ज्यादा होंगी तो मैं शुक्र गुजारूंगी। अक्सर ऐसा होता है नेमतें जितनी ज्यादा होती है इंसान उतना ही नाशुक्र होता है, उसको कोई वैल्यू नहीं होती। देख लें आप अपने बच्चों को भी देख लें, जितनी आप उनको नेमतें देते जाते उतने ही वो नाशुक्र बनते जाते। तो इसलिए सहाबियात भी अपने बच्चों को टफ बनाती थी। हम बच्चों को भी हाय मेरे बच्चों को सर से भी कांटा भी चुभ गया तो माँ खुद पहले रोना शुरू हो जाती, हाय मेरा बुरा हाल हो गया, हाय मेरे बच्चे को इतना सा क्यों हो गया। नहीं, उनको भी टफ बनाए, खुद भी टफ बने। अल्लाह ताला माफ करे हमें। हज़रत अबू उमामा कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सादा जिंदगी गुजारना ईमान की अलामत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सादा और मुजाहिदाना जिंदगी गुजारते थे और हमेशा अपनी मुजाहिदाना कुव्वत को महफूज रखने और बढ़ाने की कोशिश फरमाते थे। आप तैरने से भी दिलचस्पी रखते थे। तैरना पता कितनी अच्छी एक्सरसाइज है, और कितनी कौन सी तीन चीजों का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने बच्चों को सिखाओ, स्विमिंग, तीरंदाजी और घुड़सवारी। आखिरी वक्त में जब ये पेट्रोल तो खत्म ही हो जाना, घुड़सवारी ही होगी फिर। तो तैरने से जिस्म की बेहतरीन वर्जिश होती है। एक बार एक तालाब में आप और आपके चंद सहाबी तैर रहे थे। आपने तैरने वालों में से एक की जोड़ी मुकर्रर फरमा दी कि हर आदमी अपने जोड़ की तरफ तैर कर पहुंचे, यानी उनकी रेस लगवाई ना एक तरह से। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी अबू बकर सिद्दीक करार पाए, आप तैरते हुए उन तक पहुंचे और जाकर इनकी गर्दन पकड़ ली। मजाक में जैसे दोस्त करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सवारी के लिए घोड़ा बहुत पसंद था। आप अपने घोड़े की खुद खिदमत फरमाते, अपनी आस्तीन से इसका मुंह पोंछते और साफ करते, यानी जैसे आपकी गाड़ी है, अपनी गाड़ी को साफ सुथरा रखना या कुछ है। तो घोड़ा तो खैर इतनी बड़ी चीज है, गाड़ी उसका मुकाबला नहीं कर सकती, क्योंकि घोड़े की पेशानी से क़यामत तक के लिए खैर बंधी है।
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घोड़े को भी खुद देखते थे, उसको भी पोछते थे, साफ करते थे और इसकी अयाल के बालों को अपनी उंगलियों से हटाते और फरमाते भलाई इसकी पेशानी से कयामत तक के लिए वाबस्ता है। अल्लाह ताला ने घोड़ा एक जानवर ऐसा है कि इसके साथ भलाई को अटैच कर दिया कयामत तक। और इससे पता चलता है कि घुड़सवारी भी करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा भी करते थे और देखिए उनकी रेस भी लगवाते थे, स्विमिंग भी करते थे। ये सारी वो एक्टिविटीज़ हैं जो एक्सरसाइज की बहुत अच्छी चीज़ है। आज जो गेम्स खेली जाती हैं वो ज़्यादातर स्क्रीन पे खेली जाती हैं जिनके अंदर कोई एक्सरसाइज नहीं है। वो स्पोर्ट्स इस हद तक बिल्कुल इजाज़त है कि आप स्पोर्ट्स खेलें ताकि उससे आपकी वर्जिश रहे, एक्सरसाइज हो। तो इसमें बाज़ लोग इतने ज़्यादा फिर वो जब दीन का वो करते हैं तो वो कहते हैं कि नहीं नहीं सारी स्पोर्ट्स भी हराम है और सब, हालांकि आप देखते हैं कि ये भी एक स्पोर्ट्स थी। तो इसी तरह हज़रत उकबा फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तीर चलाना सीखो, यानी अब ये भी सेल्फ डिफेंस के लिए, और इसके लिए हमें एक इसकी ये एक स्किल है ये भी आनी चाहिए। घोड़े पर सवार हुआ करो, तीर अंदाजी करने वाले मुझे घोड़ों पर सवार होने वालों से भी ज़्यादा पसंद है, और जिसने तीर अंदाजी सीख कर छोड़ दी उसने खुदा की नेमत की नाकदरी की। यानी इसका मतलब ये है कि ये अल्लाह ताला ने उसको एक स्किल दी थी। और पता है ये जो ये सेहत के साथ सारी चीज़ें रिलेटेड है ना, कि ये आप ऐसे मशगले अपनाएं, ऐसी हॉबीज आपकी होनी चाहिए जो आपकी सेहत के लिए हेल्दी है, जो पॉजिटिव है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, दो चीज़ों की दो नेमतें ऐसी हैं जिनकी लोग कदर नहीं करते, एक सेहत और एक फरागत। सेहत के भी नहीं कदर करते और फरागत की भी नहीं करते। और क़यामत के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवाल होगा सेहत के बारे में, तो आपसे फिर हम अपनी सेहतों का ख्याल रखना शुरू कर दें क्योंकि अब इसका भी तो हमसे सवाल होना है ना। तो अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने खतरे के मौके पर मुजाहिदीन की पासवानी की उसकी ये रात शब्बे कदर से ज्यादा अफजल है, यानी पहरा दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को खिताब करते हुए फरमाया, मेरी उम्मत पर वो वक्त आने वाला है जब दूसरी कौमें उस पर इस तरह टूट पड़ेंगी जिस तरह खाने वाले दस्तरखान पर टूट पड़ते हैं। तो किसी ने पूछा, या रसूलल्लाह क्या उस जमाने में हमारी तादाद इतनी कम हो जाएगी कि हमें निगल लेने के लिए कौमें मुत्तहिद होकर जमकर टूट पड़ेंगी? आपने फरमाया, नहीं, उस वक्त तुम्हारी तादाद कम नहीं होगी बल्कि तुम्हारी तादाद तो बड़ी होगी, अलबत्ता तुम सैलाब में बहने वाले तिनकों की तरह बेवजन होगे, तुम्हारे दुश्मनों के दिल से तुम्हारा रोब निकल जाएगा और तुम्हारे दिलों में पस्त हिम्मती घर कर लेगे। उस पर आदमी ने पूछा, या रसूलल्लाह ये पस्त हिम्मती किस वजह से आएगी? आपने फरमाया, इस वजह से कि तुम दुनिया से मोहब्बत और मौत से नफरत करने लगो। दुनिया की मोहब्बत इतनी, दुनिया से मोहब्बत क्या है, लग्जरीज से मोहब्बत। ये नहीं कि आपको इस्लाम खाने पीने पहनने से रोकता। देखिए कहा गया कि कुछ भी खाओ कुछ भी पहनो, सिर्फ दो चीजें ना करो, तकब्बर और इसराफ। ये दो चीजें नहीं करोगे तो आपके लिए हर चीज पहनना ठीक है, लेकिन दुनिया की मोहब्बत ऐसे ना हो कि देखिए अब अगर इल्म की भी मजलिस है, अगर कहीं सीखने की, लेकिन दुनिया इतना अट्रैक्ट किए हुए कि किसी खैर के काम की तरफ जाने ही नहीं देती क्योंकि आप उसमें इतने मशगूल हैं। आप घर संवारने में मशगूल हैं, आप पार्टीज में मशगूल हैं, आप शॉपिंग्स में मशगूल हैं, ये सारी दुनिया है, इतने मशगूल हो गए कि इसके अंदर यही ख्याल नहीं है कि हमें अपनी आखिरत भी बनानी है। तो जब ऐसा वक्त आ जाएगा तो फिर जाहिर है दूसरी कौमें ही आके उन मुसलमानों को नोच लेंगी। अबू हुरैरा का बयान है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन जिंदगी उस शख्स की जिंदगी है जो अपने घोड़े की बागें पकड़े हुए खुदा की राह में इसको उड़ाता फिरता है, जहां कहीं किसी खतरे की खबर सुनी घोड़े की पीठ पर बैठकर दौड़ कर गया उसकी तरफ, यानी दौड़ के गया।
और मौत से ऐसा बेखौफ है गोया इसकी तलाश में। ये मुस्लिम की हदीस है। खवातीन भी सख्त कोशिश और मेहनत और मुशक्कत की जिंदगी गुजारें, घर का काम काज अपने हाथों से करें, चलने फिरने और तकलीफ बर्दाश्त करने की आदत डालें, आराम तलबी सुस्ती और ऐश कोशी से परहेज करें। सारा दिन बस हम इंटरनेट पे या तो बैठे हुए हैं, या सारा दिन हम टीवी ड्रामे देख रहे हैं, या सारा दिन बस आराम कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास नौकर चाकर हैं वही काम करें, ये नहीं। और औलाद को भी शुरू से सख्त कोश जफा कर और सख्त जान बनाने की कोशिश करें। घर में मुलाजिम हो तब भी औलाद को बात बात में मुलाजिम का सहारा लेने से मना करें और आदत डलवाएं कि बच्चे अपने काम खुद अपने हाथ से करें। अब यहाँ पे मुलाजिम तो नहीं है मगर ये मुलाजमा जो है ना वो सबसे बड़ी मुलाजमा माँ जो है। अब माएं क्या करती हैं, मैं हैरान होती हूँ कि कई माएं अपने बच्चों को इस कदर ऐश परस बना देती हैं कि मैं कर दूंगी, उनके कपड़े इस्त्री करेंगे। बड़ी बड़े बच्चे हैं, आप उनको कहें कि उठ के करें, उनको कहें कि आपका हाथ बटाएं, उनको ये कैसे हो, ऐसा होना ही नहीं चाहिए कि बच्चा आराम कर रहा है और माँ लगी हुई है काम में, और माँ सुबह से थकी हुई और वो सारा दिन उनके काम करती रहे और बच्चे आराम करते रहे, तो ये सही नहीं है तरीका। हमें अपने बच्चों को अपने साथ लगाना चाहिए काम में, चाहे बेटियां हैं चाहे बेटे हैं। ये भी ना करें कि बेटा है तो चलो जी वो तो आराम करे, बेटियां साथ तुम काम पे लग जाओ। ये भी हमारी मेंटेलिटी बैक होम से ये है कि लड़के कोई काम नहीं करेंगे। क्यों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी काम करते थे, तो अगर लड़के भी वैक्यूम कर लेंगे या आपके साथ बर्तन धो देंगे तो कोई हर्ज नहीं होगा। तो अपने बच्चों को टफ बनाइए, ये इसके अंदर उनकी कोई खैर नहीं है कि उनको छुई मुई बना के रख लें। ये लड़के क्या खड़े होंगे, ये क्या कल को दीन के मुजाहिद बनेंगे जो खुद इतने ऐश परस्त है। और ये बच्चियां वो तो अपने घर का भी काम नहीं खुद कर सकेंगे। तो अब हम रियलाइज करते हैं ना कि जिंदगी आसान नहीं होती, कितनी टफ होती है। तो जितना अपने बच्चे को सख्त कोश बनाएंगे उतनी उसकी खैर और भलाई है। इसीलिए आप देखेंगे जो बच्चे बच्चियां अपने घरों में काम के आदी होते उनको बाद में कोई मुश्किल नहीं होती। सहाबिया औरतें अपने घरों का काम अपने हाथ से करती थी, बावर्ची खाने का काम खुद करती, चक्की पीसती, पानी भर के लाती, कपड़े धोती, सीने परोने का काम करती और मेहनत मुशक्कत की जिंदगी गुजारती और जरूरत पड़ने पर मैदाने जंग में जख्मियों की मरहम पट्टी करती और पानी पिलाने का नज्म भी संभाल लेती। इससे खवातीन की सेहत भी बनी रहती और अखलाक भी सेहतमंद रहते और बच्चों पर भी अच्छे असरात पड़ते, क्योंकि जब आप खुद काम करने वाले होंगे मेहनत क्या देंगे तो बच्चे भी आप बच्चों के लिए भी आप अच्छी एग्जांपल कायम करें। और सहाबियात से बढ़ के कौन हो सकता है, हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा चक्की पीसती थी और उनके हाथों में गट्टे पड़ जाते थे, तो कितनी थक के शाम को तो एक मुलाजिम का सवाल किया था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी जगह वो तस्बीहात फातिमा जिनको हम कहते हैं वो बता दी थी कि ये आप पढ़ के रात को सोया करो, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाहु अकबर। तो इस तरह से अगर हम देखें तो सहाबियात से बढ़ के तो कोई नहीं हो सकता, तो कोई आर नहीं है इसमें अगर हम काम कर लें। ये फख्र करना ना, हम तो कभी कोई काम करते ही नहीं थे, तो ये कोई बहुत फख्र की बात नहीं है जिसको हम इतना एग्जैजरेट करके बताएं, बल्कि जो काम करने वाले हैं वो ज्यादा बेहतर समझे गए हैं इस्लाम के अंदर, बजाय इसके कि जो काम से जी चुराने वाले हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।